बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अवर ऑनरेबल गेस्ट कॉन्फ्रेंस सेशन चेयर अब्दुल रजाक दाऊद साहब चेयरमैन डेस्कॉम अवर चीफ गेस्ट मियां मंशा साहब चेयरमैन एमसीपी अवर गेस्ट ऑफ ऑनर असद उमर हिज ऑन कराची द फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ एंग्रो मिस्टर मोहम्मद अली द चेयरमैन एससीसीबी सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान and especially my honorable teacher and guest speaker Hassan Iqbal sahab is the chairman Better Foundation and all the guests speakers panelists and the my supporters and sponsors I welcome you all thank you very much assalam alaikum Allah almighty says in the holy quran in the laha la yughayyiru ma bi qaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim Allah Almighty does not change the destiny of people, the fate of people until and unless they change themselves. And Allah is knowing and Allah is hearing all. Iqbal used to say, "Khuda ne aaj tak us qaum ki halat nahi badli, na ho jisko khud khayal apni halat ke badalne ka." Sir, I welcome all of you from the core of my heart to this the city, the heart of Pakistan, the city of Lahore. The capital, the heritage capital of this country. My first gratitude and my thanks to my team manager today, especially my writers, my designers, and all the guys, because the success is a result of two things: the homework and the teamwork. So, my request is that manager today ki जो भी टीम है सपोर्टर्स हैं स्पॉन्सर्स हैं इस कॉन्सेप्ट और इस मैगजीन और इस किताब के पीछे वो अपनी अपनी जगहों पे जहाँ भी हैं वो प्लीज़ खड़े हो जाएं जो भी हैं ये सारे दोस्त इधर खड़े ये जितने भी मेरे लोग हैं इन सब के लिए एक हैंड ऑफ अप्लॉज जी माई सेकेंड ग्रेटिट्यूड कहते हैं कि मरदमशुमारी करोगे तो 18 करोड़ मिलेंगे 180 मिलियन मिलेंगे मर्दम शनासी करोगे तो 18 भी नहीं मिलेंगे तो इस 18 करोड़ में से मैंने जो कुछ लोग निकाले 100 के करीब तो आज की ये किताब इन 100 सीईओस 100 एंटरप्रेन्योर्स 100 बिजनेस लीडर्स के नाम है हैव अ बिग हैंड ऑफ अप्लॉज फॉर दिस पीपल कहते हैं कि मिजरीज इन दिस कंट्री आर नॉट बिकॉज ऑफ द violence of bad people but the silence of good people now it is a time to stand and speak up is puri concept ke piche is manager today aur is magazine ke piche baad is kitab ke piche sirf three words hain jo main share karunga iski puri kahani ke piche hai kya what are the motives what are the objectives the strategic objective number 1 that is called cpd CPD stands for Continuous Professional Development. मैंने बहुत फेंटी खाई बहुत मार खाई बहुत हम्बल फैमिली से बिलोंग करता हूँ मैंने देखा कोई कौम कोई अदारा कोई फ़र्द बांधी नहीं सकता डेवलप नहीं हो सकता जब तक वो प्रोफेशनली ग्रूम ना करे दैट इज़ द फर्स्ट ऑब्जेक्टिव सेकेंड ऑब्जेक्टिव ऑफ द होल कंसेप्ट ऑफ दिस मैगजीन एंड दिस बुक इज एम ए डी मैट अगेन मैट स्टैंड फॉर मेक अ डिफरेंस MAD stands for make a difference in the life of the people the communities organizations and this country as well the last objective of this book is or this magazine is brand pakistan corporate pakistan I am a student of psychology I know the role of perception humne apne mulk ka perception develop karna hai brand karna hai corporate pakistan to the outside world we are the best people मैं जब रंगूर वाला साहब सबसे मिला रफीक साहब से ये की डिस्कशन हुई इस बात पे कि हमारे पाकिस्तानी हीरोज़ को क्यों नहीं एक्नॉलेज किया जाता एमबीएस किया यूनिवर्सिटीज़ में पिया 10 साल से आईबीए में पढ़ाया बिल गेट्स की कहानी स्टीव जॉब्स की कहानी पढ़ पढ़ के सुन सुन के कान थक गए लेकिन जो अपने बिल गेट्स से स्टीव जॉब्स से उनकी कहानी किसी ने नहीं लिखी दैट अल्लाह अलमाइटी गिवन मी द अपॉर्चुनिटी एंड द विजन एंड द इंस्पिरेशन एंड द सपोर्ट फ्रॉम माई फ्रेंड्स एंड पीपल्स एंड द प्रेयर्स ऑफ माई एल्डर्स एंड माई फ्रेंड्स That motivated me to pen down this book. I will not take much time. अब चंद चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करूँगा कि what I learned. मुझे pardon me, I cannot name the 100 people, but few people. कि what I learned in one line. मैंने इनसे क्या सीखा
क्योंकि एक क्वेश्चन था जो मुझे डिस्टर्ब करता था कि वो कौन सी चीज़ है, why some nations are more successful than others, why some organizations are more successful than others, why some people are more successful than others. इस सवाल का जवाब तलाश करने में मुझे 10 साल लगे और इसको जवाब मैंने इसके अंदर लिखा. जब मियाँ साहब का इंटरव्यू किया, मियाँ मंशा साहब के बाद पहुंचा, पूरा एक साल लगा इनसे टाइम स्केड्यूल करने में. एंड थैंक्स टू द मुबशर साहब जिन्होंने टाइम स्केड्यूल किया. अब सोचें कि 100 बंदों से टाइम लेना सबसे बड़ा कितना ह्यूज टास्क है. आज के दौर में इतना मुश्किल है किसी सीईओ से टाइम लेना. तब जो मिला सारी बातें साइड पे, सिर्फ एक पूछा, मियाँ साहब सीक्रेट ऑफ सक्सेस, क्योंकि मेरा क्वेश्चन जो मैंने 30 क्वेश्चन बनाए थे उसमें से ये नंबर एक क्रिटिकल क्वेश्चन था, सर हाउ डू यू डिफाइन सक्सेस. तो मियाँ साहब ने कहा, इजाज़ जो फैसले मैंने जल्दबाजी में किए वो ठीक थे, जो फैसले मैंने बहुत डेलिब्रेशंस में किए वो ठीक नहीं निकले. लेकिन इजाज़ याद रखना बात, जो भी सख्त फैसला करना, डिफिकल्ट डिसीजंस करना, अपनी बेगम से जरूर पूछना. मंशा साहब के पास मैं रजाक साहब के पास गया, सर इंटरव्यू करने हैं. मैं कह रजाक साहब ने कहा, एक्सक्यूज मी स्टॉप, पहले बताएं कि आप इंटरव्यू करना क्यों है. मैं कहा, सर मेरा कॉन्सेप्ट ये है, या नो आई थिंक वी नीड टू कॉर्पोरेट द ब्रांड दिस कॉर्पोरेट पाकिस्तान टू द आउटसाइड वर्ल्ड. आई टुक दिस एज माई मिशन स्टेटमेंट कि वी नीड टू ब्रांड दिस कंट्री एज अ कॉर्पोरेट कंट्री, द कॉर्पोरेट पाकिस्तान. वरना बुरा नहीं मानिएगा, चंद चैनल्स को देख के लगता पाकिस्तान कल बंद हो जाना है. दिस इज अ न्यू फेस, इज द न्यू विजन, इज अ न्यू एनर्जी. फिर मैं अली साहब के पास गया, SECP के चेयरमैन, इज अ यंग पर्सन. मैं कहा, सर आपका सीक्रेट ऑफ सक्सेस क्या है, या आपका मैसेज क्या है. तो अली ने कहा, 100 मिलियन यूथ, 100 मिलियन पीपल इज यंग कंट्री, इजाज वी नीड टू मोटिवेट देम. अगर हमने इनको मोटिवेट कर दिया, इंस्पायर कर दिया, ड्रीम सेल कर दिया, तो दैट विल बी ट्रांसफॉर्म दिस कंट्री, द डेस्टिनी ऑफ दिस कंट्री. मैं इकबाल चीमा साहब के पास गया, जो ओरिगा के चेयरमैन है, माइट भी बैठे हो, सुन रहे हो. कहते, सिर्फ 16 सेकंड लगे मुझे अपनी चेंज करने में, अपनी लाइफ को. मैं क्या, वो कैसे. कहते, सीईओ ने फोन किया, उसने डिस्ट्रेस शो किया, लाइट थी रेड और 16 सेकंड में वो ग्रीन होनी थी. उसमें मैंने फैसला कर लिया, आज के बाद मैंने एंटरप्रेन्योर बनना है, मैंने जॉब छोड़ देनी है. मैं सरताज अजीज साहब के पास गया, तो आई वॉज रियली, ही रियली टच्ड मी कि ही इज नॉट अ ह्यूमन बींग, ही इज इंस्टीट्यूशन इन सेल्फ. 4 डेकेड्स 5 डेकेड्स कायदे आजम से लेकर 2012 तक की स्टोरी सुना दी कि जा सर दिस इज कंट्री. एंड आई वॉज थिंक आई वॉज रीडिंग अ हिस्ट्री फ्रॉम हिज माउथ. अगेन मैं जिसके पास भी गया, मैं ऐसे ऐसे जुमले मैं सुने कि मैं आई वॉज ट्रांसफॉर्म. एक बहुत बड़ा फिलोसफर ने कहा था कि इट इज नॉट इंपॉर्टेंट वट यू गेट एट द एंड ऑफ द डे, इट इज इंपॉर्टेंट वट यू बिकम एट द एंड ऑफ द डे. आई रियली ट्रांसफॉर्म. नाउ कट शॉर्ट, इन सारे 100 लोगों को मैंने एक रिसर्च किया, एनालिसिस किया सुकून से बैठकर, कि वो 8 सीक्रेट्स मैंने डिस्कवर किए. हमने जैक वेल्स का नाम लेते हैं, लेवल 5 लीडरशिप का नाम लेते हैं, ब्रायन ट्रेसी का, एंथनी रॉबिन्सन का और स्टीवन कवी का नाम लेते हैं. ये मेरे मुल्क के स्टीव जॉब्स हैं, ये मेरे मुल्क के ब्रायन ट्रेसीज हैं, ये मेरे मुल्क के गुरुज हैं. इनसे जो मैंने सीखा, तो 8 पॉइंट्स मैंने एक 1 स्लाइड बनाई, वो पीछे बड़ी भी हुई है. हर बंदा किताब भूल जाए लेकिन 8 पॉइंट्स को ना भूले प्लीज. नंबर 1, द फर्स्ट सीक्रेट ऑफ सक्सेस ऑफ द 100 गाइस, नियत नियत है नियत. मैंने कभी किसी गोरे की किताब में नहीं ये पढ़ा, नियत क्या होती है, कैन नॉट ट्रांसलेट इन टू अंग्रेजी उर्दू. नियत, दैट इज द डिक्टेशन ऑफ द होली कुरान. असल अमाल भाई नियत, अमाल का धर्म दर नियत पे है. इकबाल करशी के पास गया, किसी के बड़े गुरु के पास गया, उसने कहा इजाज नियत है बस सारा सीक्रेट ऑफ सक्सेस. सेकेंड, ऑब्जर्विंग द फंडामेंटल एथिक्स, द इंटेग्रिटी, ऑनेस्टी, ह्यूमिलिटी एंड रिस्पेक्ट. इजाज इसके बगैर कामयाबी नहीं मिलती, जितनी मर्जी जोर लगा लो. शॉर्ट टर्म गेंस होते हैं, लॉन्ग टर्म लॉस होता है. थर्ड, टाइम मैनेजमेंट, यकीन जाने वक्त सबसे बड़ी दौलत है. पैशन फॉर एक्सीलेंस, दे डू नॉट कॉम्प्रोमाइज ऑन मीडियोक्रिटी. फिफ्थ नेक्स्ट, अबिलिटी टू टेक टफ डिसीजंस. एज आई स्टेटेड कि मियां साहब ने कहा इजाज डिसीजंस, जो फैसले कर सकते हैं, जो फियर साइकोलॉजी से बाहर आ सकते हैं. वी आर ड्रिवन बाय फियर साइकोलॉजी, नॉट द कॉन्फिडेंस साइकोलॉजी. द सिक्स, कंपोजर एंड कॉम्पिटेंस, कि जो बंदा स्ट्रेस में, डिफिकल्ट टाइम्स में, जो कि आज इसका थीम भी है, जो स्टैंड ले सकता है, जो आंखों में आंखें डाल के हकीकत में आज देख सकता है, बिजली पानी गैस बंद है लेकिन उसके बावजूद वो पॉजिटिव है, दैट इज कंपोजर एंड कॉम्पिटेंस. एंड सेवंथ, द लॉन्ग टर्म विजन एंड अलाइनमेंट. अलमास हैदर साहब हार्वर्ड से कोर्स करके आए, मैंने कहा क्या सीखा, कहते अलाइनमेंट, नेवर लूज फोकस फ्रॉम योर गोल्स. एंड लास्ट,
नॉट लीस्ट, सभी 100 सीईओज ने मुझे ये जवाब दिया, अनफ्लिंचिंग फेथ इन द अल्लाह अलमाइटी एंड द मैजिक ऑफ प्रेयर्स. जब रंगून वाला साहब के पास किया, सर आप क्या करते हैं, कहाँ KFC, कहाँ कॉर्पोरेट ब्रांड, और कहते हैं यहाँ तो जहाज बिस्मिल्ला से काम शुरू होता है, दैट इज द पावर ऑफ बिस्मिल्ला एंड अ डेली ट्रांसफॉर्म मी. थैंक यू रफीक साहब, थैंक यू ऑल द गाइस. ये भी सारी ये जो सीक्रेट्स हैं, मेरी तरफ से रिक्वेस्ट है इन सारे 100 लोगों के लिए, एक बिग हैंड ऑफ अप्लॉज, बल्कि स्टैंडिंग ओवेशन. आई रिक्वेस्ट फॉर ऑल द 100 गाइस, द स्टैंडिंग ओवेशन फॉर दीज गाइस. This is a new Pakistan. This is the positive Pakistan. This is a stronger Pakistan. Thank you, sir. और मैंने last week मैंने इस event के लिए दुआ मांगी. मैं दाता थरबार गया क्योंकि मेरे बहुत बड़े mentor हैं दाता अली अजवेरी. तो मुझे idea वहाँ से उतरा कि जहाँ 3 साल में बगैर resources के तुमने magazine और किताब निकाल ली, तो अगले साल मैंने एक कमिटमेंट की, अब अगले साल इस कौम की तकदीर बदलनी है, वो पॉलिटिशियंस या वो अगर अल्लाह पाक उनको भी हदायत दे, अगर बदलनी है तो वो सिर्फ तालीम, एजुकेशन और नॉलेज से बदली जा सकती है और लफाजों से नहीं बदली जा सकती. ये डॉक्यूमेंट इसलिए किया कि लफाज रह जाते हैं, लिखी हुई चीज़ आ जाती है. अगले साल मेरी एक दुआ है आप लोगों से, मैंने पूरा बिजनेस प्लान बनाया है कि अगले साल मैनेजर टूडे का चैनल लॉन्च होगा जो प्योर फोकस करेगा लर्निंग, एजुकेशन और ट्रेनिंग के ऊपर ऑफ दिस नेशन. I have a complete business plan, inshallah, I will see. And last, not least, again, एक खास बात करूँगा इस पूरी किताब की जो खूबसूरती है वो पहला चैप्टर है, दैट इज़ आई डेडिकेटेड द मोहम्मद हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम, उनकी एंटरप्रेन्योर और उनकी बिजनेस लाइफ स्किल्स क्या थे और 12 लीडरशिप ट्रेड्स. मैंने को सैकड़ों किताबें लीडरशिप पर पढ़ी होंगी लेकिन उससे बेहतर कोई लीडर दुनिया में नहीं आया. आई होप कि इंशाल्लाह ताला यू विल रियली एंजॉय. थैंक यू वेरी मच. अल्लाह हाफिज़.